क्या आप भी लाख उपायों के बावजूद माता पिता बनने के सुख से वंचित हैं, या फिर शुगर व बीपी की समस्या, घुटने, कमर व एड़ी के दर्द, बाल झड़ना व सफेद होना, वजन घटाने या फिर बढ़ाने, पुराने जुकाम, खांसी, दमा, सांवलापन, कील मुहासे, दाग धब्बे व झाइयों जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं, तो प्राकृतिक उपचार व योग के माध्यम से पाएं किसी भी प्रकार के रोग से छुटकारा। सभी दर्शकों को नमस्कार। हमारे विशेष कार्यक्रम आरोग्य संजीवनी में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आयुर्वेद का रिश्ता मानव जीवन से बहुत पुराना है। ऋषि मुनियों के जमाने से ही आयुर्वेद मानव जीवन के रोगों को खत्म करता आ रहा है। आयुर्वेद द्वारा ही हम अपने पुराने व नए रोगों को जड़ से खत्म कर सकते हैं, वो भी बिना साइड इफेक्ट के। तो आइए मिलते हैं डॉक्टर श्रीमती संतोष अग्रवाल जी से, जो आपको घरेलू उपचार के बारे में बताएंगी, और विकास शर्मा जी आपकी हर समस्या, आपके रोग से संबंधित हर प्रश्न को डॉक्टर श्रीमती संतोष अग्रवाल जी के समक्ष रखेंगे। जी मैम, हमारा आज का विषय है नज़ला, खांसी और जुकाम जैसी बीमारियों पर किस प्रकार से हम देसी नुस्खों से समाधान पा सकते हैं, कैसे छुटकारा पा सकते हैं। आज हम डॉक्टर साहिबा से इन सभी बीमारियों के बारे में चर्चा करेंगे। जी मैम, अब मैं आपसे सबसे पहले जानना चाहूँगा, नज़ला जुकाम होने की स्थिति में हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। बार बार नाक से पानी टपकता रहता है, बार बार जुकाम हमें परेशान कर देता है, और जुकाम होने पर तो कई बार जुकाम बुखार होने का कारण भी बन जाता है। मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हम इस बीमारी से सुहागे को तवे पर फुलाकर बारीक पीसकर शीशी में भर लें। नज़ला जुकाम होने पर आधा ग्राम गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार लेने से पहले ही दिन से आराम मिलेगा। दूसरे तीसरे दिन तो रोग का नामो निशान ही मिट जाएगा। जी मैम, अभी जो आपने दर्शकों को नुस्खा बताया, अब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस सुहागे को फुलाने के लिए बारीक कूटकर लोहे की साफ कढ़ाई में या तो तवे पर डालें और तेज आंच पर इतना पकाएं कि पिघलने के पश्चात सूख जाए। अब यह धीरे धीरे फूलने लगेगा। फूलने के बीच धीरे धीरे थोड़े समय बाद लोहे की छुरी से इसे उलट पुलट करते रहें। इस प्रकार सारा सुहागा फूल जाएगा। फिर इसे बारीक पीसकर किसी शीशी में भरकर रख ले। जी मैम, अब हमारे दर्शक भी जरूर जानना चाह रहे होंगे, इस उपचार के अलावा भी कोई और विधि है? 7 काली मिर्च और 7 बताशे आधा गिलास पानी में पकाएं। चौथाई रहने पर इसे गर्मा गर्म पी ले और सिर तथा सारा बदन ढककर 10 मिनट तक सो जाए। सुबह खाली पेट और रात के समय 2 दिन तक प्रयोग करें। 2 दिन में ही नज़ले में बिल्कुल आराम हो जाएगा। इससे जुकाम, खांसी, हल्की हरारत और शरीर में दर्द में आराम हो जाता है, और पसीना आकर शरीर फूल सा हल्का हो जाता है। नज़ला जुकाम होने पर 7 तुलसी की पत्तियां भी काढ़ा बनाकर उसे पीने से भी शरीर जुकाम और खांसी में आराम मिलता है। तुलसी की चाय पीने से भी नज़ला जुकाम में आराम मिलता है। ताज़ा तुलसी की पत्तियां, अदरक, काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी, इन सब वस्तुओं को 100 ग्राम उबलते पानी में डालकर 2 मिनट तक पकाएं। नीचे उतारकर 2 मिनट ढक कर रख दें। 2 मिनट बाद छानकर इसमें उबला हुआ 100 ग्राम दूध और मिश्री और चीनी मिलाकर गरम गरम पी लें और ओढ़कर 5-10 मिनट सो जाएं। इससे सर्दी का सिर दर्द, जुकाम, श्वास नली में सूजन एवं दर्द, साधारण बुखार, मलेरिया, बदहजमी आदि रोग दूर होते हैं।
चाय में आधी मात्रा डालें। दिन में 2 बार और आवश्यकता अनुसार 2 या 3 दिन लें। गले के रोगों को ठीक करने के लिए तुलसी में अद्भुत क्षमता है। इससे छाती का जमा हुआ कफ ढीला होकर निकल जाता है। सर्दी में हुई छाती की अकड़न और पसलियों में दर्द दूर हो जाता है। क्या आप भी लाख उपायों के बावजूद माता पिता बनने के सुख से वंचित हैं, या फिर शुगर व बीपी की समस्या, घुटने, कमर व एड़ी के दर्द, बाल झड़ना व सफेद होना, वजन घटाने या फिर बढ़ाने, पुराने जुकाम, खांसी, दमा, सांवलापन, कील मुहासे, दाग धब्बे व झाइयों जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं, तो प्राकृतिक उपचार व योग के माध्यम से पाएं किसी भी प्रकार के रोग से छुटकारा। जी मैम, कई बार हमें जुकाम की वजह से सिर दर्द होता है, हमारा नाक बंद हो जाता है। नाक बंद होने की स्थिति में सांस लेने में दिक्कत होती है, तो हमें इससे सिर दर्द हो जाता है, बुखार हो जाता है। तो मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस बीमारी से हम जड़ से किस प्रकार से छुटकारा पा सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। नाक बंद हो जाने पर बीमारी बढ़ जाती है। हमें इस पर काबू पाने के लिए 10 ग्राम अजवाइन को तवे पर गर्म कर एक पोटली में बांधकर उसको बार बार सूंघने से जुकाम में आराम होता है। बंद नाक खुल जाती है, गंदा पानी निकल जाता है, सिर का भारीपन भी मिट जाता है। मैम, अब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हमें खांसी और तर खांसी होने की स्थिति में क्या करना चाहिए? सूखी और तर खांसी होने की स्थिति में भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम और देसी खांड 100 ग्राम दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें और बराबर मात्रा में 14 पुड़िया बना लें। सूखी खांसी में 125 ग्राम दूध के साथ 1 पुड़िया रोज सोते समय लें। गीली खांसी होने में 125 ग्राम गर्म पानी के साथ 1 पुड़िया रोज सोते समय लें। मैम, फिटकरी का फूला यानी खील बनाने की विधि के बारे में आप हमारे दर्शकों को बताएंगे? फिटकरी को पीसकर लोहे की कढ़ाई या तवे पर रख कर आंच पर चढ़ा दें। फूल कर पानी हो जाएगी। जब यह फिटकरी पानी होकर नीचे की तरफ खुश्क होने लगे, फिर इस खुश्क फुली हुई फिटकरी का चूर्ण बनाकर रख लें। इस तरह फिटकरी को फुलाकर ये भुनी हुई फिटकरी कई रोगों को ठीक करने के काम आती है। जी मैम, अभी जो नुस्खे आपने हमारे दर्शकों को समझाए हैं, क्या आप हमारे दर्शकों को इसके उपचार की विशेषता के बारे में विस्तार से बताएंगे? इस तरीके से इसका इस्तेमाल करने पर इससे पुरानी खांसी 2 सप्ताह के अंदर दूर हो जाती है। यह गर्मियों की खांसी के लिए विशेष लाभप्रद है और इससे किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। क्या आप भी लाख उपायों के बावजूद माता पिता बनने के सुख से वंचित हैं, या फिर शुगर व बीपी की समस्या, घुटने, कमर व एड़ी के दर्द, बाल झड़ना व सफेद होना, वजन घटाने या फिर बढ़ाने, पुराने जुकाम, खांसी, दमा, सांवलापन, कील मुहासे, दाग धब्बे व झाइयों जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं,
तो प्राकृतिक उपचार व योग के माध्यम से पाएं किसी भी प्रकार के रोग से छुटकारा। अब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आयुर्वेद में इसके अलावा भी कोई और विकल्प है जिसे अपनाकर हम इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं? काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में मिलाकर इसमें इतना देसी घी मिलाए कि गोली बन जाए। बेर के बराबर गोलियां बना लें। एक गोली दिन में 2 बार चूसने से हर प्रकार की सूखी अतर खांसी दूर होती है। खांसी के अतिरिक्त गले की खराश और गला बैठने आदि रोगों में भी लाभदायक है। काली मिर्च बहुत बारीक पिसी हुई में 4 गुना गुड़ मिलाकर आधा ग्राम की गोलियां बना लें। दिन में 3-4 बार गोलियां चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर होती है। यदि यह संभव ना हो तो मुनक्का के बीज निकालकर इसमें काली मिर्च रखकर चबाएं और मुंह में रखकर सो जाएं। 5-7 दिन में खांसी से आराम आ जाएगा। जी मैम, अब हम जिक्र करना चाहेंगे कि तर खांसी यानी बलगम खांसी होने की स्थिति में हमारे दर्शकों को आयुर्वेद के से क्या सहायता मिल सकती है? अदरक पीसकर कपड़े में रखकर निचोड़ छान और शहद बराबर मात्रा में मिलाकर 1-1 चम्मच लो और मामूली गर्म करके दिन में 3-4 बार चाटते रहने से भी कफ खांसी ठीक हो जाती है। बच्चों को दिन में 2-3 बार चटाएं, इससे खांसी में तुरंत आराम आ जाएगा। जी मैम, अब हम हर उपचार की तरह इस उपचार की भी मुख्य विशेषता पर चर्चा करना चाहेंगे। नज़ला जुकाम, बुढ़ापे या कमजोरी से दमा उठता हो तो इसे जरा गर्म करके लें। 8 दिन पीने से दमा खांसी मिटती है, भूख खुलकर लगती है। सर्दियों के मौसम में यह विशेष लाभकारी होता है। क्या आप भी लाख उपायों के बावजूद माता पिता बनने के सुख से वंचित हैं, या फिर शुगर व बीपी की समस्या, घुटने, कमर व एड़ी के दर्द, बाल झड़ना व सफेद होना, वजन घटाने या फिर बढ़ाने, पुराने जुकाम, खांसी, दमा, सांवलापन, कील मुहासे, दाग धब्बे व झाइयों जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं, तो प्राकृतिक उपचार व योग के माध्यम से पाएं किसी भी प्रकार के रोग से छुटकारा। जी मैम, अब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हमें इस उपचार को करते समय किन किन बातों का विशेषकर ध्यान रखना चाहिए या हमें कौन कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए? इस स्थिति में दही, केला, बर्फ, चावल, ठंडे और तले पदार्थ ना लें। जी, अब मैं आपसे जानना चाहूँगा मैम, कई बार खांसी सोते टाइम ही होती है, रात को ही होती है, तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? एक बहेड़े का टुकड़ा या छिले हुए अदरक का एक टुकड़ा सोते समय मुंह में रखकर चूसते रहने से
बलगम आसानी से निकल जाती है। सूखी खांसी, दमा मिटता है और खांसी बंद होकर नींद आ जाती है। जी मैम, ऐसी स्थिति में क्या कोई और विकल्प भी है आयुर्वेद में जिसके माध्यम से हम इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं? सूखी खांसी में पान के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवाइन रखकर चबा कर रस निकालने से सूखी खांसी मिटती है। केवल अजवाइन 1 या 2 समय खाकर ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से सूखी खांसी तथा दमा और श्वास रोग में शीघ्र लाभ होता है। फेफड़ों को मजबूत करता है व छाती के दर्द में लाभ पहुंचाता है। तो मित्रों, आपने देखा और सुना डॉक्टर संतोष अग्रवाल जी से घरेलू उपचार के बारे में। आपका कोई भी पुराना व नया रोग हो, आप आरोग्य संजीवनी से संपर्क कर अपने इस पुराने रोग और नए रोग को जड़ से खत्म कर सकते हैं। मित्रों, समय की कुछ सीमाएं हैं। अगले कार्यक्रम में फिर आपसे मुलाकात होगी। एक नई समस्या, नए रोग के बारे में हम जानेंगे डॉक्टर संतोष अग्रवाल जी से। तब तक के लिए नमस्कार। क्या आप भी लाख उपायों के बावजूद माता पिता बनने के सुख से वंचित हैं, या फिर शुगर व बीपी की समस्या, घुटने, कमर व एड़ी के दर्द, बाल झड़ना व सफेद होना, वजन घटाने या फिर बढ़ाने, पुराने जुकाम, खांसी, दमा, सांवलापन, कील मुहासे, दाग धब्बे व झाइयों जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं, तो प्राकृतिक उपचार व योग के माध्यम से पाएं किसी भी प्रकार के रोग से छुटकारा।